हाय हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप? आज हम एसएससी सीएचएसएल की टाइपिंग के बारे में बात करेंगे कि इसकी स्पीड कैसे मापते हैं। इसकी स्पीड दो तरीके से मापी जाती है, एक तो वर्ड पर मिनट और दूसरा डिप्रेशन की। एक तो आपका सिंपल आपका वर्ड पर मिनट टाइपिंग होता है, फिर चाहे उसमें आपके 6 स्ट्रोक हो अथवा 7 स्ट्रोक, कोई एक ही वर्ड काउंट किया जाए। जैसा कि आपको एक 10 मिनट के लिए एक टाइपिंग पैरा दिया जाएगा जो कि 300 वर्ड का होगा, और इसको आपको 30 की स्पीड से 10 मिनट में टाइप करना। और एक है कि डिप्रेशन पर आवर, इसमें क्या होता है 5 स्ट्रोक बराबर 1 वर्ड काउंट किया जाता है। सपोज आपसे बोला गया 500 डिप्रेशन की पर आवर, तो इसका मतलब हुआ कि आपको 175 डिप्रेशन की पर मिनट इस वर्ड में निकालना हो, तो हम इसको निकालेंगे। आप जो है 5 की स्ट्रोक से डिवाइड कर दीजिए 75 को, तब का 35 वर्ड पर मिनट आपकी स्पीड। ठीक है, अगर आप लोगों को ये वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक सब्सक्राइब जरूर करें, और आपकी जो भी क्वेरी हो इससे रिलेटेड उसको आंसर जरूर मिलेगा। थैंक्स फॉर वॉचिंग।